Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus of Nazareth. Bless you, Lord God. Hallelujah. Bless you, bless you, bless you, bless you, Lord God. Hallelujah. Surely God is good to Israel, to those who are pure in heart. But as for me, my feet had almost slipped. I had nearly lost a foothold. For I envied the arrogant when I saw the prosperity of the wicked. They have no struggles, their bodies are healthy and strong. They are free from burdens common to man. They are not plagued by human ills. Therefore pride is their necklace and they clothe themselves with violence. From their callous hearts comes iniquity, the evil conceit, all their mind know no limits. They scoff and speak with malice. In their arrogance, they threaten oppression. Their mouth lay claim to heaven. Their tongue take possession of the earth. Therefore, their people turn to them and drink up waters in abundance. They say, how can God know? Does the Most High have knowledge? Always carefree, they increase in wealth. Surely in vain have I kept my heart pure. In vain have I washed my hands in innocence. For all day long I have been plagued. I have been punished every morning. If I had said, I will speak thus, I would have betrayed your children. When I tried to understand all this, it was oppressive to me, till I entered the sanctuary of God and understood their final destiny. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless you, Lord. This was Psalm 73. I read from Psalm 73, verse 16 verses. Psalm 73, uski pehli 17 ayatein maine aapke samne padhi. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Thank you, King of Glory. Bless your name. Bless your name. Bless your name, Jesus of Nazareth. Bless your name. Lord Jesus of Nazareth, bless your name. Praise your name, praise your name, praise your name. Hallelujah. Praise your name, Lord, praise your name, bless you. Glorify you. Hallelujah. I glorify you, Lord. Give you praise. I give you praise, Lord, give you praise, give you praise. Blessed be your name, Jesus of Nazareth. Blessed be your name, blessed be your name.
Blessed be your name, blessed be your name, blessed be your name. Lord, I bless your name, I bless your name. Jesus, thank you. Lord Jesus, thank you. Lord Jesus, thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Hallelujah. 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 Blessed be your name, Jesus. Blessed be your name, Jesus. Blessed be your name. Blessed be your name. Hallelujah. Blessed be your name. Blessed be your name, Jesus. Blessed be your name, Lord. We glorify you. Lord, we bless you. Lord, we exalt you. Heavenly Father, thank you for Jesus, the Prince of Peace, the King of Glory, the Alpha and the Omega. Lord, of Nazareth. Excuse me. Thank you for Jesus of Nazareth. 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 Thank you for Jesus Christ of Nazareth. Excuse me. Thank you for Jesus of Nazareth. Thank you for Jesus of Nazareth. Thank you for Jesus of Nazareth, Lord. Thank you for his atoning blood. Thank you for putting my punishment on him. Thank you, Lord, that you put my penalty on him. The wages of sin is death. Lord, that was my death. But you gave that death to Jesus. All my punishment fell upon him. He took the penalty of my sin, Lord Jesus. Father, I thank you for Lord Jesus that he set me free. He broke the curse from my life. The curse of the law has been broken off my life. Hallelujah. The burden has been taken off my neck. The yoke has been destroyed. Thank you for breaking the yoke of bondage. I was slave to sin, Father. I was slave to sin. I was born in iniquity. Lord, sin and iniquity was all that I knew. I knew no righteousness. Hallelujah. As Jesus knew no sin, I knew no righteousness. But you made an exchange, Lord. He who knew no sin, you made him sin. And he, wretched like me who knew no righteousness, you justified me in Jesus. Hallelujah. You made me his righteousness. Thank you that we are the righteousness of Jesus. We are not our righteousness. We are the righteousness of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Lord, that he became the propitiation, the atonement of our sins. Hallelujah. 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 Thank you. That cross was mine, Jesus took it. That cross was mine, Jesus took it. Hallelujah. Hallelujah. That crown of thorn was mine, Jesus took it. Those stripes on the bare back were mine, Jesus took it. Those nails were mine, Jesus took it. That shame, that guilt was mine, that Jesus took it. That isolation, being cut off, being separated from the Father, that was mine, but Jesus took it. Hallelujah. Father, thank you. Thank you. धन्यवाद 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 हो प्रभु. हम आपका धन्यवाद करते हैं यीशु मसीह के लिए. यीशु मसीह वो कांटों का ताज मेरा था पर आपने ले लिया. यीशु मसीह वो कोड़ों की मार तो मेरी थी पर आपने ले ली. यीशु मसीह वो कीलें भी मेरी थी जो आपने ली. वो भाला मेरी मेरे लिए था. एक्सक्यूज मी. यीशु मसीह
वो भला आपने लिया मेरे लिए। हालेलुया, धन्यवाद। वो जिल्लत, वो शर्मसारी खुदावंद यीशु मसीह, वो भयानक मौत मेरी थी, पर आपने ले लिया। आपका धन्यवाद, धन्यवाद यीशु मसीह। हम सब मिलके धन्यवाद करते हैं कि आपने हमें छुड़ाया है, आपने हमें अपने लहू से धोया है, आपने हमें अपने राज्य में बुलाया है। प्रभु, आपने हमें अपनी संतान बनाया है। ही न्यू नो सिन। आप पाप को जानते ना थे। केवल यीशु मसीह ऐसा शख्स इस प्लेनेट पे आया जिसको पाप का मालूम नहीं था। ही न्यू नो सिन। और हम जो थे, वी ऑल न्यू ओनली सिन। ही वॉज द राइचियसनेस ऑफ गॉड, ही वॉज द होलीनेस ऑफ गॉड, ही वॉज द ग्लोरी ऑफ हेवन, ही वॉज द लाइट ऑफ हेवन, ही वॉज द स्प्लेंडर, ही वॉज द मैजेस्टी, ही वॉज एब्सोल्यूटली फ्लॉलेस, ही वॉज एब्सोल्यूटली प्योर। हालेलुया, कदोशिम, हालेलुया, ही वॉज सेट अपार्ट। यीशु मसीह ही एक ऐसा शख्स है जिसके लिए कलाम कहता है ही न्यू नो सिन। उसको पता नहीं पाप क्या था, पाप क्या है। ही न्यू नो सिन। यीशु मसीह को कोई पाप की एक्सपीरियंशियल नॉलेज नहीं, क्योंकि उसने कभी पाप नहीं किया। यीशु मसीह राइचियसनेस है, स्वर्ग की राइचियसनेस। यीशु मसीह होलीनेस है, यीशु मसीह प्योरिटी है, यीशु मसीह होलीनेस ह्यूमन बॉडी में। ही न्यू नो सिन। गॉड मेड हिम सिन। लुक एट व्हाट गॉड डिड। ही न्यू नो सिन। गॉड मेड हिम सिन। जीसस इज द ओनली वन हु कुड नॉट बिकम सिनर। तो परमेश्वर ने उसे सिन बना दिया आपके और मेरे लिए। वो तो राइचियसनेस है खुदावंद की, स्वर्ग की राइचियसनेस है, उसे सिन बनाया गया ताकि ताकि स्वर्गीय राइचियसनेस आपके और मेरे अकाउंट में ट्रांसफर की जाए, हमारे मेरे आपके अकाउंट में जो राइचियसनेस ट्रांसफर की गई है वो हमारी राइचियसनेस नहीं है। हमारी जो राइचियसनेस थी, हमारी राइचियसनेस एट बेस्ट, इंसान की राइचियसनेस एट बेस्ट इज लाइक फिल्दी रैग्स। इंसान की सबसे उत्तम धार्मिकता गले सड़े चिथड़ों की मानिंद है। इट इज लाइक फिल्दी रैग्स। आपके मेरे अकाउंट में दी गई है स्वर्ग के परमेश्वर यहोवा की राइचियसनेस, राइट स्टैंडिंग बिफोर गॉड। हालेलुया, धन्यवाद यीशु मसीह। यीशु मसीह, आपका हम धन्यवाद करते हैं। आपके हम नाम को ऊंचा करते हैं प्रभु यीशु मसीह, दयालु परमेश्वर। आप महान हो, आपने हमारे संग इतना अद्भुत प्यार किया। हालेलुया। तो मैंने आज सुबह आपके लिए पढ़ा साम 73। आप अपनी बाइबल खोल के पढ़ सकते हैं साम 73 के मैंने 17 आयतें आपके लिए सुबह पढ़ी आज। साम 73 में परमेश्वर का एक दास एक्सक्यूज मी, ये परमेश्वर का दास, परमेश्वर का सेवक है, परमेश्वर की हैकल में सेवा करने वाला व्यक्ति है, प्रभु के लिए सेवा करता है।
और एक जवान भाई है और ये प्रभु की सेवा करता है, प्रभु के लिए इसने अपना जीवन समर्पित किया है, प्रभु के मार्गों पे चलता है, प्रभु के वचनों में अपना जीवन बना के रखता है। ये एक सच्चा भक्त है परमेश्वर का। लेकिन ये जवान भाई क्या करता है, ये अपने शहर में ये देखता है कि इसके शहर में बहुत से अमीर लोग हैं, बहुत से धनी लोग हैं, वो बहुत लैविश जीवन जीते हैं, उनके पास धन की कमी नहीं है, उनके पास संसाधनों की, रिसोर्सेस की कमी नहीं है, वो बहुत मज़े से रहते हैं, किसी चीज़ का उन्हें डर नहीं है, किसी चीज़ की कमी घटी नहीं है। लैविश जीवन है उनका, धन संपदा से भरा हुआ जीवन है। और ये प्रभु का दास उनके जीवन पे चिंतन करता है कि वो बहुत तगड़े रहते हैं, हट्टे कट्टे रहते हैं, उनको कोई बीमारी नहीं है, उनके घरों में किसी चीज़ की कमी नहीं है, उनके जीवन में भय नहीं है, उनके जीवन में शांति नहीं है, वो हर चीज़ का आनंद भरपूर मात्रा में लेते हैं। लेकिन वो प्रभु के लोग नहीं हैं, वो प्रभु से प्रेम नहीं करते, वो प्रभु के मार्गों पे नहीं चलते, उन्हें प्रभु की विधियों, प्रभु के हुक्मों का अंदेशा भी नहीं है। लेकिन प्रभु को ना जानते हुए भी, प्रभु की सेवा ना करते हुए भी, प्रभु के पीछे ना चलते हुए भी, ये लोग बहुत धनी हैं, ये लोग बहुत संपन्न हैं, ये लोग बहुत आनंद से भरे हैं। और बहुत सी बातें लिखी हैं, उनकी आँखों पे चर्बी चढ़ी है, वो अन्याय भी करते हैं, वो अधर्म के काम भी करते हैं, तो भी जो भी काम वो करते हैं सफल होते हैं, उनका कोई काम निष्फल नहीं होता। तो ये प्रभु का भक्त जो है उन लोगों के जीवन को देखता है, वो बड़े बड़े घरों में रहते हैं, वो उनका लाइफ स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा है। तो प्रभु के इस भक्त के दिल में, क्योंकि ये दुख भोगता है, ये प्रभु के लिए नेक पवित्र जीवन जीता है, ये प्रभु के मार्गों पे चलता है, तो आपको मालूम इसके दिल में आक्रोश पैदा होता है, ये स्ट्रगल करता है प्रभु के आगे, प्रभु से सवाल करता है क्यों ये डिस्पैरिटी है, जो धर्मी है वो दुख भोगते हैं, जो पवित्र जीवन जीना चाहते हैं ऐसे लगता है कि स्वर्ग का परमेश्वर उनकी ज़रूरतें भी पूरी नहीं करता, और जो दुष्ट लोग हैं, कुटिल चाल चलते हैं, जिनके दिलों में परमेश्वर का भय नहीं है, वो फलवंत हो रहे हैं, वो फूल रहे हैं, उनकी संतान बढ़ फूल रही है, लेकिन परमेश्वर के मार्गों पे चलने वाला दुख भोग रहा है। तो ही इज सो वैक्स्ड इन हिज हार्ट, ही इज सो डिस्टर्ब्ड, ही डजंट अंडरस्टैंड व्हाई द अनराइचियस फ्लरिश एंड व्हाई द राइचियस सफर, व्हाई दोज पीपल who follow his word and his statutes and his decrees, they suffer, and those who have no fear of God, they flourish. तो ये reconcile नहीं कर पा रहा इस truth को, he cannot grasp it, he can't understand. तो ये व्यक्ति जो जवान है, प्रभु का दास है, ये दुखी होता है अपने दिल में बहुत, और परमेश्वर से सवाल करता है। बहुत सवाल हैं, साम 73 में पढ़िए आप, लेकिन 16-17 वर्स पढ़िए। जब ये व्यक्ति इतना दुखी होता है दुष्टों की प्रॉस्पेरिटी देख के, जब विकेड प्रॉस्पर होते हैं और परमेश्वर के मार्ग पे चलने वाले दुख भोगते हैं,
तब ये दुखी होता है। लेकिन क्या लिखता है साम 73 वर्स 16-17, कहता है जब तक मैं यहोवा के भवन में ना गया, फिर यहोवा परमेश्वर इसे अपने खैमा में बुलाता है, अपनी हजूरी में बुलाता है, फिर यहोवा खुदावंद इसकी आंखें खोलता है, फिर यहोवा खुदावंद इसे रूहानी आलम में ले जाके वो जिन लोगों को ये देखता था बढ़ते हुए, फूलते हुए, प्रॉस्पर करते हुए, दुनिया की हर नेमत का आनंद लेते हुए, जिनके दिलों में ना तो यहोवा के राह हैं ना यहोवा का खौफ है, जो बदकारी करते हैं और अपनी मर्जी की ज़िंदगी जीते हैं लेकिन फ्लरिश होते हैं, तब खुदावंद इस इंसान को, अपने खादिम को रूहानी आलम में ले जाता है और रूह की दुनिया में जाके खुदा का ये बंदा उन लोगों का किनका, उन सभी दुष्ट लोगों का फ्यूचर देखता है, देखता है कि ये लोग क्या देखता है, देखता है कि जजमेंट आ रही है खुदावंद की। जब खुदावंद की जजमेंट आई, जब परमेश्वर ने न्याय किया, तो ये लोग जो ज़मीन पे बहुत फल फूल रहे थे, जिनके पास धन की, दौलत की, दुनियावी रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं थी, जो बड़े बड़े घरों में रहते थे, जिनकी औलाद बहुत फूल फल रही थी, जिनके दिलों में यहोवा का डर नहीं था, जो कुफर बकते थे, बुरी बातें करते थे, जिनकी आँखों पे घमंड की चर्बी चढ़ी थी, जिनके दिलों में यहोवा की राइचसनेस नहीं थी, फिर भी वो बड़ फूल रहे थे, तब उस खुदा के खादिम ने उन लोगों का फ्यूचर देखा रूहानी आलम में। जब उसने फ्यूचर देखा तो वो हैरान हुआ, क्योंकि वो तो भूसे की तरह थे, उनको पवन उड़ा के ले गई, वो टेयर्स थे, जंगली बीज थे, जिन्हें काट के पूले बांध के रख दिया गया, और आखिरी समय जजमेंट के टाइम आग की भट्टी में झोंक दिया गया, वो जला दिए गए, उनका नाम पृथ्वी से काट दिया गया, उनके वंश, उनकी जीनियोलॉजी समाप्त हो गई, क्योंकि वो प्रभु के संग नहीं चले, उनको प्रभु ने पृथ्वी पे अवसर दिया, प्रभु ने हर एक चीज़ उनको दी, और प्रभु ने सोचा कि ये मुझे ढूंढेंगे, मेरे मार्गों की खोज करेंगे, हर आशीष देने वाले जो जिसने हर आशीष दी है शायद उस आशीष के स्रोत को ढूंढेंगे। लेकिन भाई और बहनों, वो जो धन था उन लोगों का, वो जो प्रॉस्पेरिटी थी उन लोगों की, वर्ल्डली प्रॉस्पेरिटी, बहुत से लोग प्रॉस्पेरिटी के पीछे ही भागते हैं। परमेश्वर आपकी ज़िंदगी में ना हो, आपकी प्रॉस्पेरिटी का कोई मायने नहीं है, कोई मायने नहीं आपकी धन दौलत का। तो ये ऐसे लोग थे जिनके जीवन में धन दौलत है लेकिन यहोवा की हजूरी नहीं है। हालेलुया। तो उस व्यक्ति ने देखा कि उनका कोई फ्यूचर नहीं है। लिखता है, लॉर्ड यू हैव केप्ट देम इन स्लिपरी प्लेसेस, दे विल स्लिप एंड दे विल फॉल अवे एंड दे विल नेवर अराइज। ये यहोवा, वो फिसल के गिरेंगे और फिर कभी उठेंगे नहीं। बाइबल में लिखा है, राइचियस विल फॉल 7 times बट द लॉर्ड विल लिफ्ट हिम अप। धर्मी गिरेगा लेकिन यहोवा उसे खड़ा करेगा, लेकिन ये दुष्ट जब गिरेंगे, हालेलुया, दे विल नेवर अराइज। हालेलुया। तो प्रभु का वचन क्या कहता है, जब दुष्टों को देखता है, वो लोग जिनके जीवन में परमेश्वर की व्यवस्था नहीं, जिनके जीवन में परमेश्वर के हुक्म नहीं, परमेश्वर की विधियां नहीं, जिनके जीवन में परमेश्वर का भय नहीं, जो अपने जीवन को बेबलोनियन सिस्टम में चलाते हैं, बाबुल के सिस्टम में, और वो फ्लरिश होते हैं, उनको धन दौलत हर चीज़ मिलती है, तो प्रभु कहता है तू अपने मन में कुढ़ना मत, कुढ़ना मत, क्योंकि तुझे उन लोगों का फ्यूचर नहीं मालूम। हालेलुया।
तो भाइयों और बहनों, इस पृथ्वी पे तो हमारा जीवन एक छोटा सा ट्रेलर है इटर्निटी के लिए। हर एक चीज को पृथ्वी के पर्सपेक्टिव से मत तोलना। हर चीज को आप अपने अर्थली लाइफ के हर चीज को अगर आप तोलो कि मेरी इस अर्थली लाइफ में क्या उसका बेनिफिट था, क्या उसका लॉस था, तो आप धोखा खाएंगे। आप इटर्नल पर्सपेक्टिव से सोचिए कि अनंत काल में जो मैं करने जा रहा हूँ, इसका क्या सिला मुझे मिलेगा। जब मैं परमेश्वर के हजूर में जाके वास करूँगा, मैं 1 बिलियन साल वहाँ पे रहूँगा, फिर 1 बिलियन, फिर 10 बिलियन, फिर 100 बिलियन साल रहूँगा अनंत काल में, तो मेरे इस जीवन का जो अब मैं जी रहा हूँ, मेरे इस जीवन में जो फैसले अब मैं लेता हूँ, मेरे इस जीवन में जो मेरी प्रायोरिटीज़ अब हैं, मेरे इस जीवन में मैं अपनी अपनी लाइफ को कैसे मैनेज करता हूँ, परमेश्वर ने मुझे दौलत दी है उसको मैं कैसे यूज़ करता हूँ, परमेश्वर ने मुझे विजडम दी है, एजुकेशन है मेरे पास, उस विजडम को मैं कैसे यूज़ करता हूँ, परमेश्वर ने मुझे रिसोर्सेज दिए हैं उन्हें मैं कैसे यूज़ करता हूँ, परमेश्वर ने मुझे अच्छी सेहत दी है उसे मैं कैसे यूज़ करता हूँ, परमेश्वर ने मुझे टाइम दिया है, लंबा जीवन दिया है, उसे मैं कैसे यूज़ कर रहा हूँ, किस एंगल से, इटर्निटी के एंगल से। यही नहीं कि आप कैसे वेल्थ क्रिएट कर रहे हो, कैसे आप अपनी एजुकेशन को अपडेट करते जा रहे हो और आगे आगे पढ़ते जा रहे हो ताकि आपका करियर बहुत ज़बरदस्त हो, कैसे आप और इन्वेस्टमेंट कर रहे हो कि एक और घर आ जाए फ्यूचर के लिए, एक और रियल एस्टेट की इन्वेस्टमेंट कर दें, इक्विटी में, म्यूचुअल फंड में, मार्केट में और पैसा लगाया जाए, कैसे और परिश्रम करके और इकट्ठा किया जाए। प्रभु का वचन कहता आपकी लाइफ को इटर्नल स्केल्स में कैसे तोलते हो आप जो कुछ अब कर रहे हो उसके इटर्नल कॉन्सिक्वेंसेस हैं। जो भी आप ज़मीन पे करोगे उसका इटर्निटी में आपको रिवॉर्ड है। तो कौन सा फल बो रहे हो आप? शरीर के लिए बीज रहे हो तो मौत की कटनी है, अगर आत्मा के लिए, स्पिरिट के लिए बीज रहे हो तो इटर्नल रिवॉर्ड मिलेंगे आपको। मैं अक्सर देखता हूँ कि इटर्नल पर्सपेक्टिव से लोग कुछ भी नहीं करते अपने जीवन में, हर एक चीज़ को अर्थली रिवॉर्ड के संग जोड़ा हुआ है। पादरियों ने तो कलाम भी ऐसा ही सिखाया है, बड़ा अमीन बड़ी बरकत, बस यहीं पे रिवॉर्ड है आपको, यहीं पे ले लो जो लेना है। ये नहीं बताते कि आपने एक लाइफ जीनी है ट्रिलियंस इनटू ट्रिलियंस ऑफ इयर्स की, करोड़ों गुना, अरबों गुना, करोड़ों साल आपने प्रभु के संग जीना है, और वो जो आपने जीवन जीना है उस जीवन में जो आपको इनाम मिलने हैं, उस जीवन में जो आपको प्रतिफल मिलना है, उस जीवन में मसीह के संग आपका क्या संबंध होगा, उस जीवन में परमेश्वर आपको कौन कौन सी योग्यता देगा, क्या क्या कौन सी पदवी देगा प्रभु आपको, कौन सी अथॉरिटी मिलेगी आपको, किस लेवल पे आप मसीह के संग जिएंगे, रूल करेंगे। बहुत सी बातें हैं वचन में, अभी सुबह नहीं मैं कर सकता। प्रभु यीशु मसीह 3 बातें कहते हैं। यीशु मसीह कहते हैं इस ज़मीन पे, पृथ्वी पे जो बहुत फल लाए, ही हु ब्रिंग्स फ्रूट, जिसके जीवन को फल लगे। फिर दूसरी कैटेगरी यीशु मसीह कहते हैं वो जो जय पाए, जिसका जीवन विजयी हो, जो पहले कहते हैं जो फल लाए। प्रभु यीशु ने कहा कि तुम मेरी टहनियाँ हो, और गुच्छे टहनी को लगते हैं अंगूरों के गुच्छे, और यीशु मसीह कहते हैं मेरे पिता की मर्जी है तुम्हें बहुत से गुच्छे लगें और तुम्हारा फल गिरे ना, इटर्नली बना रहे, समझे आप। और दूसरी बात यीशु मसीह कहते हैं जो जय पाए, किस पे जय पाए, अपने शरीर की वासनाओं पर जय पाए। आपको जयवंत जीना है, जीवन जीना है। आप ये नहीं कि आपके अंदर जो ख्याल आते हैं गंदे बुरे ख्याल, परमेश्वर के वचन के विरोध में जो बातें उठती हैं, उनको आप मसीह का गुलाम नहीं बनाते हो, उनके ऊपर विजय नहीं पाते हो। आपकी थॉट लाइफ परमेश्वर के कलाम के द्वारा चेंज नहीं होती।
आपको मालूम आप जीते कहाँ हो, आप जी रहे हो अपनी थॉट्स में, आपके अंदर की सोचें, आपके अंदर के विचार, आपके अंदर की इमेजिनेशन, आपके अंदर की फैंटसीज, आपके अंदर की डिज़ायर, आपके अंदरूनी ड्रीम्स, उनकी क्वालिटी क्या है, कौन सी क्वालिटी की लाइफ है आपकी थॉट्स में। जो आपकी थॉट्स में लाइफ है वही आपकी सच्ची लाइफ है। प्रभु कहते हैं यशाया नबी के वसीला से, माई थॉट्स आर नॉट योर थॉट्स, मैं परमेश्वर के माइंड में। अब मैंने कल रात आपको बता रहा था प्रार्थना क्या है, कल रात एक बहुत अद्भुत बात बताई, जो एरमिक में यीशु मसीह हिब्रू के डायलेक्ट में यीशु मसीह अपने चेलों को शिक्षा देते थे। मत्ती की इंजील एरमिक में लिखी हुई है, न्यू टेस्टामेंट का बहुत सा हिस्सा, मैं ये मानता हूँ कि सारा ही न्यू टेस्टामेंट ओरिजिनली हिब्रू में लिखा गया था। उसके बहुत से डॉक्यूमेंट्स हैं, एविडेंसेस हैं, वो अभी विषय नहीं मेरा। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि यीशु मसीह ने जो प्रार्थना सिखाई, उस प्रार्थना के लिए अरमिक वर्ड है श्लोथा। श्लोथा जैसे हम कहते हैं प्रार्थना, या कहते हैं दुआ, या कहते हैं प्रेयर, या कहते हैं आराधना, बंदगी, जो भी शब्द यूज़ करते हैं, लेकिन ओरिजिनल वर्ड है श्लोथा। प्रेयर को कहते हैं श्लोथा। श्लोथा का अरमिक में मतलब क्या है, सुने ध्यान से। श्लोथा का मतलब है टू सेट योर माइंड लाइक अ ट्रैप। जैसे एक जाल बिछाया जाता है, उसके ऊपर दाना बिखेरा जाता है, पंछी आते हैं चुगने लगते हैं, रस्सी एक जाती है दूर तक, झाड़ी के पीछे शिकारी बैठा होता है, जब बहुत से पंछी आ जाते हैं वो जाल खींचता है, तो पंछियों के पांव उस जाल में फंस जाते हैं। तो क्यों ये लिखा श्लोथा का मतलब शिकार, नेट डालना, जाल बिछाना। सुने ध्यान से, श्लोथा का मतलब है अपने माइंड को ट्रैप की तरह, जाल की तरह बिछा के रखना है दुआ में, ताकि परमेश्वर के विचार उसमें फंस जाएं। जैसे पंछी फंस जाते हैं, जैसे मछलियां फंस जाती जाल में, वैसे यहोवा की थॉट्स आपके माइंड में कैप्चर हो जाएं। इसलिए दुआ करते हैं ताकि हमारा माइंड रिन्यू हो, हम परमेश्वर की तरह सोचें, परमेश्वर की तरह हमारे विचार हों, परमेश्वर की तरह इमेजिनेशन करें, परमेश्वर की तरह फैंटसीज हों, विजन्स हों, ड्रीम्स हों, हमारी इंटरनल सोल लाइफ परमेश्वर के फ्यूल से चले। हालेलुया। अगर आपकी सोचें अंदर से नहीं बदलेंगी, अगर आपकी इमेजिनेशन नहीं बदलेंगी, तो आपके राह नहीं बदल सकते, आप वही पुराने शैतानी राहों पे चलोगे। प्रभु कहता है मेरे माई थॉट्स आर नॉट योर थॉट्स, मेरे विचार तुम्हारे विचार नहीं, नीदर माई वेज योर वेज। क्योंकि आप परमेश्वर की तरह सोचते नहीं हो, इसलिए परमेश्वर कभी आपको अपने मार्गों का ज्ञान नहीं देगा। परमेश्वर के राहों को जानने के लिए, परमेश्वर की वेलोसिटी को समझने के लिए, परमेश्वर की विधियों पर चलने के लिए, हमें परमेश्वर के विचारों से भरना होगा। और परमेश्वर के थॉट्स हैं परमेश्वर का कलाम। तो आपकी थॉट लाइफ की क्वालिटी क्या है? यू लिव इन योर थॉट्स, यू आर व्हाट यू थिंक। तो प्रभु ने क्या कहा? प्रभु ने कहा जो जय पाए, दूसरी बात, शरीर पे जय पाना है। फिर यीशु मसीह कहते हैं ढांढस बांधो, मैंने जगत को जीत लिया है। संसार का ये जो बेबलोनियन सिस्टम है, इसके ऊपर विजय पाना है। तुम संसार में हो पर संसार के नहीं हो। बहुत से मसीह लोग इस बेबलोनियन सिस्टम को चिपक के जीते हैं। ये हो नहीं सकता कि आप संसार के सिस्टम में जियो और मसीह का प्यार तुम्हारे अंदर रहे, ये पॉसिबल नहीं है, कभी ऐसे हो नहीं सकता। सुन रहे मेरी बात आप? जो जगत से प्यार करता है वो परमेश्वर को अपना वैरी बनाता है। मैंने कल बताया आपको, जगत में तीन ही चीज़ें हैं, आँखों की अभिलाषा है, शरीर की अभिलाषा है, और जीविका का घमंड है। तो आपको शरीर पे, आपको संसार पे, और आपको शैतान पे विजय पानी है। जयवंत जीवन होना चाहिए आपका, कुचला दबा हुआ हारा हुआ जीवन नहीं। तीसरी बात प्रभु क्या कहता है? जो वफादार रहे।
आपकी प्रभु के प्रति वफादारी होनी चाहिए। ये तीन चीजें प्रभु देखेगा। प्रभु देखेगा कि आप वफादार हो, प्रभु देखेगा कि आपके जीवन को फल लगा है, प्रभु देखेगा कि आपने विजयी जीवन जिया है या नहीं, उसके लिहाज पे आपको रिवॉर्ड मिलेंगे। प्रभु आपको राज्य देगा। ये गैलेक्सीज जो बनी है, बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज, ये आपको दी जाएंगी रूल करने के लिए। आप रीजेंट्स होंगे यीशु मसीह के साथ, किंग होंगे, चांसलर होंगे। तो ये डिपेंड कर रहा है अभी आप जीवन कैसा जी रहे हो। अगर आप अभी स्वार्थ भरा जीवन जीते हो, मी माय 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 मी माय माय माय, और अगर आप मटीरियलिस्टिक जीवन जीते हो, संसार की भोग विलास से भरा हुआ जीवन जीते हो, अगर आप हर तरह की वासना से जकड़ा, हर तरह की इमोरालिटी से भरा हुआ जीवन जीते हो, अगर आप जीवन जीते हो जिस जीवन से प्रभु को महिमा नहीं मिलती, तो आप क्या सोच रहे हो, स्वर्ग में आपको बहुत बड़ा इनाम मिलेगा? आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हो। बाइबल बताती है रिवॉर्ड के लिए, स्वर्गीय रिवॉर्ड के लिए आपके काम आग में से निकाले जाएंगे। आपके काम कैसे हैं? परमेश्वर आपके कामों को आग में से निकालेगा। हालेलुया, हालेलुया। तो भाइयों और बहनों, वचन में लिखा है संसार में जो लोग फल और फूल रहे हैं, जिनके अंदर यहोवा का भय नहीं है, उनका न्याय बहुत गंभीर होगा। हालेलुया। आपको समझना पड़ेगा सच्ची प्रॉस्पेरिटी क्या है। कलाम को, वचन को गहराई से, बारीकी से अध्ययन करना पड़ेगा। कौन सी बातों पे आपको मन लगाना है और किन पे नहीं लगाना है। हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करें, सभी लोग मिलके मेरे लिए भी प्रार्थना करें। मैं थोड़ा अनवेल था, टूथेक थी बहुत ज़बरदस्त रात को, तो आज एक मीटिंग है, पास्टर्स इकट्ठा होंगे और वहाँ पे बहुत काफ़ी लोग आएंगे। हम लोग खाना खुद तैयार कर रहे हैं और वो खाना बना के उन लोगों के लिए हम यहाँ से लेके जाएंगे। हालेलुया, हम लोगों को ब्लेस करेंगे। तो प्रार्थना कीजिए। हालेलुया, सब मिलके। खुदावन जी, हम आज के दिन के लिए आपके नाम को ऊंचा करते हैं। आज का ये दिन नया दिन है खुदावन, नए 24 घंटे आपने हमें दिए, क्योंकि आप दयालु हो प्रभु जी। और प्रभु, हम धन्यवाद करते हैं कि आपने हमें अपनी हथेली में रखा है। प्रभु यीशु नासरी, अपने लोगों को सिखाइए आपके लिए जीना, प्रतिदिन आपके लिए खलूस और जुनून से भर के जीना। प्रभु, आपके दिलों में जुनून पैदा करें पवित्र जीवन जीने का, धार्मिकता से भरा जीवन जीने का, आपके वचन को लिव आउट करने का जुनून डालें अपने लोगों के अंदर, ताकि आपके लोग आपके कलाम को लिव आउट करें। केवल कलाम पढ़े नहीं, सुने नहीं, लिव आउट करें खुदावंद। इनके जीवनों पे करुणा कर खुदावंद। ये जीवन कितना अनमोल है पृथ्वी पे, कितना कुछ हम कर सकते हैं, रूहें जीत सकते हैं, लोगों के जीवन में भलाई भी बो सकते हैं, दया, करुणा, प्रेम बो सकते हैं, लोगों के जीवन में अपनी जेनरोसिटी बो सकते हैं खुदावंद। छोटे छोटे जेस्चर जो हम करुणा के, दया के, भलाई के, जेनरोसिटी के लोगों की लाइफ में करते हैं, उसके द्वारा कोई व्यक्ति स्वर्ग में आ सकता है, कोई व्यक्ति अनंत जीवन पा सकता है खुदावंद। कितनी खुदावंद लिमिटलेस पॉसिबिलिटी आपने हमें दी है, लिमिटलेस पॉसिबिलिटी। तो भी मसीह लोग जकड़े हैं, मैं, मेरा, मेरा, मेरा काम, मेरा ये हो जे, मेरा वो हो जे, मैनू ये मिल जे, मैनू वो मिल जे। देख ही नहीं, शैतान देखने नहीं देता,
कि आप अपने जीवन से कितना कुछ कर सकते हो परमेश्वर के लिए, आप कितना कुछ इकट्ठा कर सकते हो आने वाली दुनिया के लिए। इस दुनिया से कुछ भी बाहर नहीं लेके जा सकते, ये कलाम कहता है, लेकिन इस दुनिया में रह के आप अगली दुनिया के लिए बहुत कुछ इकट्ठा कर सकते हो। प्रभु कहते हैं यहाँ पे धन मत जोड़ो ज़मीन पे, तो कोई जगह बता रहे हैं प्रभु जोड़ने के लिए, प्रभु बताते हैं स्वर्ग में जोड़ो, मतलब आपको जोड़ना तो है लेकिन यहाँ पे नहीं, लेकिन आपने तो यहीं पे जोड़ना सीखा है ना ज़्यादा। और कैसे उसे जफ़ा डाल के संभाल संभाल के रखता है इंसान, और पता नहीं लगता वो हाथों से निकल जाते हैं। मैंने भाइयों और बहनों करोड़ों अरबों पति मिलियनेयर्स को अपनी आंखों के सामने जाते हुए देखा है। मुझे अंतिम प्रार्थनाओं के लिए बुलाया गया, मैंने देखा दे जस्ट डाइड, दे कुड नॉट टेक एनीथिंग विद देम, उनकी वेल्थ ने उन्हें सहारा नहीं दिया। मेरी वेल्थ, मेरे पास जो दौलत, वो मुझे क्या सहारा दे सकती है जब मैं उसे प्रभु के कामों में उपयोग करता हूँ। और वो वेल्थ, वो रिसोर्सेज, वो दुनियावी दौलत मेरी नौकर है और मेरा स्वामी है यीशु मसीह। हालेलुया। तब मुझे दो स्वामियों की सेवा नहीं करनी है, मुझे एक ही मालिक की चाकरी करनी है, और उस मालिक का, उस स्वामी का नाम है यीशु मसीह, और मेमन मेरा नौकर है। हालेलुया, धन्यवाद, हालेलुया। तो भाई और बहनों, यू हैव टू मास्टर वेल्थ, डोंट लव इट, लेट इट सर्व यू। आइए प्रार्थना करें सब मिलके आज की सभा के लिए। प्लीज़ प्रार्थना कीजिए, आज जो मीटिंग होना है उसके लिए प्रार्थना कीजिए, मेरे लिए भी प्रार्थना कीजिए, मेरे घराने के लिए भी, सब बातों के लिए प्रभु से प्रार्थना करें। हालेलुया, प्रभु आपका धन्यवाद हो, प्रभु आपकी महिमा करते हैं, आपके नाम को ऊँचा करते हैं खुदावन। हालेलुया, आपको जलाल देते हैं यीशु मसीह, आज की सभा को आपके आगे लाते हैं, आपका जलाल जाहिर हो खुदावन। प्रभु जी एक बेदारी आए लोगों के जीवन में, पवित्र आत्मा की आग लगे खुदावन, एक सच्ची आग लगे, लोगों के जीवन बदले प्रभु, लोग इन बातों को जाने जो मैं आपकी आत्मा से लोगों को सिखाता हूँ। खुदावन आपका धन्यवाद, खुदावन आपके नाम की स्तुति हो। हालेलुया यीशु मसीह, यीशु मसीह आपका धन्यवाद। इनमें से प्रभु जी सब लोगों को, हरपाल बाजवा, मीनू सूद, जसविंदर सुरिंदर, अनीता रानी, अमरजीत कौर, गुलशन सिंह, हरदीप सिंह, बॉबी आठ, मलकियत गिल, अमित सैम, हरपाल बाजवा, खुदावन दर्शन सिंह, रीमा शमीम, जसवीर सिंह सुरिंदर, हालेलुया, चंद्र मोहन, थैंक यू जीसस, हालेलुया, विनोद कृष्ण फ्रॉम कैनेडा, जॉयस मुनीर, हितेश चोपड़ा फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, खुदावंद आपके इन सब प्रिय लोगों को आपके लहू में छिपाता हूँ। मनीषा सिंघी को, सेठी फैमिली को, सबको आपके खून में छिपाता हूँ खुदावंद। आपकी बरकत, आपकी आशीष इन लोगों पे मैं खोलता हूँ यीशु मसीह के नाम में। पूरे दिन में खुदावंद अपनी महिमा में हमें ढांप के रखिएगा यीशु मसीह। भाई रवि प्रकाश गुप्ता जो मुंबई से, उन्हें, गुरदीप, गुरप्रीत सिंह, सबको आपके लहू के साये के नीचे लाता, बरकत दीजिए खुदावंद। हालेलुया यीशु मसीह के नाम में, आमीन। सबको जय मसीह की। आज जहाँ सभा होगी वहाँ से लाइव होंगे, तो सब जुड़िएगा। प्रभु यीशु मसीह आपको आशीष दे, जय मसीह की।